ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅਹਿਮ ਅਤੇ ਗੰਭੀਰ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗਾ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਅਨਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ। ਡਿਗਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਵਧੀਆ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਡਿਗਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਘਰ ਮੁੜ ਆਏ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਦਿਓ, ਤਾਂ ਨੌਕਰੀ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਕੀ ਮਿਲਦਾ ਸੀ? ਲਾਠੀਚਾਰਜ, ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਵਿਛਾੜਾਂ, ਚੁੰਨੀਆਂ ਲੈਂਦੀਆਂ ਸੀ, ਪੱਗਾਂ ਢਹਿੰਦੀਆਂ ਸੀ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 15 ਸਾਲ ਤੋਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, 10 ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ, 5 ਸਾਲ ਕਾਂਗਰਸ। ਸਾਡੀ ਸਟੇਟ, ਸਾਡਾ ਸੂਬਾ ਇਸ ਵਕਤ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਰੇਟਡ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਨੰਬਰ ਆਉਂਦਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸੂਬੇ 'ਚ। ਉੱਥੋਂ ਕੀ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ? ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਆਈਲੈਟਸ ਕਰਕੇ 6.5 ਬੈਂਡ 7 ਬੈਂਡ ਲੈ ਕੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਪੁੱਤ ਧੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੇਟਾ ਇੱਥੋਂ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਲੰਘ ਜਾਓ ਇੱਥੋਂ, ਇਹ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰਹੇ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲਣੀ ਨਹੀਂ, ਵਿਹਲਾ ਮਨ ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਗਲਤ ਸੰਗਤ 'ਚ ਪੈ ਜਾਓਗੇ। ਨਾਲ ਤਾਂ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, 15-15 20-20 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਟਿਕਟਾਂ ਦੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਬਾਕੀ ਖਰਚੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ। ਸੋ ਸਾਡਾ ਪੈਸਾ ਵੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਰਡ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕੀ ਨੌਕਰੀ ਪੱਕੀ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਨੌਕਰੀ ਪੱਕੀ ਵਾਲੀ ਸਹੁੰ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਹੋਈ, ਤਾਂ ਅੱਜ ਘਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਆਪਦੇ 4-5 ਆਪਦੇ ਚਹੇਤਿਆਂ ਨੂੰ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ DSP ਲਾਤਾ, ਕਿਸੇ MLA ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਲਾਤਾ, ਬਸ ਸਿਰਫ ਆਪਦੇ ਘਰ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਬੱਸ ਅੱਡੇ 'ਤੇ ਜਾਓ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਬੜੀ ਮਤਲਬ ਕੀ ਕਹਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ, ਅਜੀਬ ਜੀ ਫੀਲਿੰਗ ਆਊਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਹੱਸੋਗੇ ਵੀ, ਪਰ ਦੇ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਗੌਰ ਨਾਲ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਉਹ ਦਰਦ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦਾ। ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਹੈ, ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ 'ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਬੱਸਾਂ ਬੈਕ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ, ਉੱਥੇ ਐਡਵਰਟਾਈਜਮੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਰੈਂਟ 'ਤੇ ਦੇ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਐਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਬੱਸ ਇੱਥੋਂ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਵਾਲੀ ਬੱਸ ਹੈ, ਕਪੂਰਥਲੇ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਾਲੀ ਹੈ ਜਾਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਸਾਂ ਦੇ ਬੈਕ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਜਾਣ ਲਈ ਮਿਲੋ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ, ਸਿੰਗਾਪੁਰ, ਕਨੇਡਾ, ਦੁਬਈ, ਮਸਕਟ। ਮਤਲਬ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਜਲੰਧਰੋਂ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਨੂੰ ਬੱਸਾਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੋਣ, ਜਲੰਧਰੋਂ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਨੂੰ ਸਿੱਧੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਫਲਾਈਟ ਹੋਵੇ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਏਜੰਟਾਂ ਨੇ ਐਡਵਰਟਾਈਜਮੈਂਟਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਆਪਣੇ ਭਾਸ਼ਣ 'ਚ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ, ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਭਾ, ਰਾਜਗੁਰੂ ਸੁਖਦੇਵ ਵਰਗੀਆਂ ਨੇ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ 20-22 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਫਾਂਸੀ ਦੇ ਰੱਸੇ ਚੁੰਮੇ, ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ? ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਮੁਲਕ 'ਚੋਂ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ 20-22 ਸਾਲ ਦੇ
भगत सिंह होर दे करतार सिंह सराभा होर दे वारस नौजवान मुंडे वो काले होए पए ने 30-30, 40-40 लाख रुपया चक्की फिरते हैं अपनी माँ दियां बाणियां वेच के प्यो की जमीन वेच के कादे वास्ते अंग्रेजों को पहुँचने वास्ते। फिर की खटिया सी जी जे इन्ने ही सानू वो चंगे सी इन्ने ही उन्हां कोले जाण वास्ते दोबारा एफर्ट्स करनियां पैणियां सी तां फिर उन्हां नू रख लैंदे क्योंकि इत्थे आ गए अपने आले। अपने आले ने की कीता आपदे घर भरे ने होर किसी का घर नहीं भरिया। अज कनेडा दे विच पंजाब नालों ज़्यादा एम पी जित जाते हैं अज उत्थे उत्थे वड्डा पंजाब बसे हुए ने। वैनकूवर एक पंजाब है, कैलगरी एक पंजाब है, एडमिंटन एक पंजाब है, टोरंटो एक पंजाब है, मेलबर्न एक पंजाब है, सिडनी एक पंजाब है। सो वो मजबूरी नू गए ने, कोई उन्होंने शौक नहीं। दिवालियां दशहरिया जां जवाकां दे जन्मदिन जां विआह करन तां इत्थे आउंदे ने। असी नौकरियां इत्थे जनरेट करांगे आम आदमी पार्टी वालों, साडा रोडमैप है। असी जॉब सीकर्स नहीं, जॉब प्रोवाइडर्स बनावांगे। नौकरियां देण वाले कोई बिजनेस शुरू कराओ उन्हां तों, स्टार्टअप उन्हां दी प्लैनिंग दे विच पा के उन्हूं बिजनेस स्टार्ट कराओ। वो पंज बंदियां नूं काम देण, उन्हां दा बिजनेस वधू, 10 नूं काम देण। सो उन्हां दी डिग्रियां मुताबक इत्थे उन्हां नूं तनखाह भी मिले। तुसीं इत्थे कई बार देखते आपां पीएन दी पोस्ट निकलती है तो पीएचडी उहदे वास्ते अपलाई कर रहा हुंदा, एमएससी उहदे वास्ते अपलाई कर रहा हुंदा। किहड़े मन नाल अपलाई कर रहा होगा, तुसीं देखो किन्ना मैंटली तौर पर डिस्टर्ब हुंदा होगा, टॉर्चर हुंदा होगा। उन्हां दी डिग्री मुताबक सैलरी होनी चाहीदी है ते मान सन्मान होना चाहिए। टीचर ने गैस्ट फैकल्टी टीचर 6000 रुपये ते 13-13 साल हो गए काम करते, 6000 रुपए पर उन्होंने जिहड़े ने साडे बच्चों का भविख बनाउणा है उन्होंने आपदे भविख की चिंता हुई पई है। जे उन्हां नूं एक प्रॉपर सैलरी इस तरह की मिलती होवे कि वह बेफिक्र होण ते फिर वह निश्चिंत होकर अपने बच्चों नूं पढ़ा सकते हैं। मेरे को बहुत सारे पासपोर्ट आते हैं सऊदी अरब वगैरह तो फसे हुए जिहड़े लोग ने मुंडे अपने, कई बार बहुत ही इमोशनल होकर वह मुंडे गल्लां करते हैं फोन पर, कहिंदे जी इत्थे ऊठ चारदे आ, शेखां दे ऊठ चारदे आ सऊदी अरब च दुबई च, ते डिग्रियां लईयां होईयां साडियां। किन्ना मैंटली टॉर्चर हुंदे होणगे। अरमीनिया कंट्री है एक, उत्थों मुंडे बुलाए असी जो एयरपोर्ट ते मैनूं मिले, मैं क्या कहिंदे रोटी खानी है जी, रोटी खाण लग गए। मैं क्या भी की काम करते, रोण लग गए। कहिंदे जी पुछो ना, बकरियां चार दे रहे असी। साढ़े धियां पुत 6-6 फुट दे गभरू नौजवान गाणियां दे विच तां सानूं बहुत ज़्यादा उभदा चढ़ा के पेश किया जाता है, कर देंगे वो कर देंगे, तो साढ़े जवाक ऊठ चार दे फिरदे, बकरियां चार दे फिरदे। जे उन्होंने इत्थे काम मिल जाए, उन्होंने डिग्री मुताबक रोज़गार मिल जाए, शाम को घर आके अपने बच्चों अपने परिवार रोटी खाण, तो क्यों क्यों उत्थे जाके धक्के खाने दोबारा। इंडस्ट्री जिहड़ी है साडी चली गई, कोई जम्मू चला गया, कोई बदी चला गया, कोई मध्य प्रदेश, कोई राजस्थान, क्योंकि इत्थे माहौल ही है नहीं। अमन कानून की हालत जिहड़ी है वह कंट्रोल च है नहीं, फरौतियां मंगिया जांदियां ने। जदों पिछे केजरीवाल जी आए सी व्यापारियों नाल संवाद किया, रोण लग गए, वह कहिंदे सानूं बिजली भावें जिहड़े मर्जी भा दे दो सर कुछ, पर सानूं माहौल दे दो जी, फरौतियां मंगियां जांदियां ने, साढ़े घर धमकियां आउंदियां ने। सो माहौल देवांगे उन्हां नूं, इंडस्ट्री नूं बैक वापस लेके आवांगे ताकि वह साडी इकोनमी दे विच, साडे रेवेन्यू दे विच भी वादा करन ते सानूं रोज़गार देण च भी सहाई होण। बाकी असीं नवें नवें तजर्बे जिहड़े करदे रहिंदे, जिवें दिल्ली च बच्चों तो असी पुछदे रहिंदे कि तुहाडे आइडियाज़ की ने, ताकि बच्चों के जिहड़े
आइडियाज़ ने उन्होंने डिस्कलोज कर सके कि अजकल किन्ने ब्रिलियंट बच्चे आ रहे हैं। तो जदों स्कूल वर्ल्ड क्लास की एजुकेशन देन लग गए तो इन्हों स्कूलों चु साडे लई इंडस्ट्रिस्ट पैदा होणगे, इन्हों स्कूलों चु ही डीसी जज बड़े बड़े अफसर पैदा होणगे। सो रोज़गार जिहड़ा वो सब तो वड्डी प्रायोरिटी है। तुसी किसे इहो जिहे बंदे नूं जाणदे हो जिहड़ा नौकरी भी करदा होवे चिट्टा भी खांदा होवे? हो नहीं सकता, क्योंकि उहदे कोल टाइम ही नहीं हुंदा। वो आउंदा शाम नूं घरें दफ्तर चों ते वो बच्चों ना खेड के रोटी खा के सौ जाता, उन्हें अगले दिन भी जाना होंदा। सो असी पंजाब दे नौजवानों के हाथों चो टीके खो के टिफन फड़ाना चाहते हैं वो काम ते जान। मैं इलैक्शन लड़ रहे जो 2014 की, तो एक बहुत वड्डे पत्रकार देश दे शेखर गुप्ता जी वो आ गए इंटरव्यू करन, वो मेरी गड्डी च बैठ गए। 150-200 मोटरसाइकिल ते नौजवान मुंडे मेरी गड्डी दे अगे, 150-200 पिछे। वो मैं कहते कैसा लग रहा है? मैं क्या जी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। कहते ये कैसा जवाब हुआ? अगर इतने नौजवान इतना यूथ किसी और नेता के साथ हो वो कहेगा बल्ले बल्ले है कमाल है। मैंने कहा जी आज क्या दिन है? कहते बुधवार है। कितने बजे हैं? कहते दोपहर के 12:30 बज गए। मैंने कहा जी वर्किंग डे है, वर्किंग डे वाले दिन इतना यूथ मेरे साथ क्या कर रहा है? इसका मतलब बेरोजगार है। ये सैटरडे संडे को आते मुझे अच्छे लगता, मुझे अच्छा लगता अगर ये सैटरडे संडे छुट्टी वाले दिन आते, इसका मतलब ये बेरोजगार है और अपना दिन जो है वो छुपाते हैं बस कि कहीं थोड़ा टाइम लंघ जाए बस। सो उन्होंने फिर यही गल लिखी उत्थे कि इस तरह का जवाब मैं कदे सुनया नहीं सी। सो असी नौजवानों नू लीडर दीयां गड्डियां मूहरे मोटरसाइकलों पर जिंदाबाद मुर्दाबाद करन दी बजाए असी उन्हां नू काम देवांगे। जदों काम मिल गया वो अपने आप देश दी पंजाब दी जिहड़ी बागडोर है वो संभाल लैणगे ते पंजाब नूं दुबारा रंगला पंजाब बनाउण च साडे मॉडल दे विच वो योगदान पाउणगे। तुहाडा सवाल कर बहुत ज़्यादा कॉल आ रही ने, हर रोज़ अपडेट करते हैं असं तो मीडिया नूं भी अपडेट करते हैं तो नाल कॉलों के सुझाव भी आ रहे हैं कि जी आ करो आ भी करो आ, क्योंकि उन्होंने मौका मिल गया लोगों एक डायरैक्ट मतलब पार्टी नाल गल करन दा। सो असी बहुत खुश हैं इस रिस्पोंस तो, कल शाम नूं खत्म हो जाऊगा तो उस तो बाद तुहानूं दसदा। देखो मैं ये गल नहीं कहता कि मेरे नाम है, मैं ही तो करवाया वह। सो मैं कहना कि लोगों हक है कि अपने अपने जिहड़े व्यू पॉइंट पेश करना। कल नहीं करना जी, हजे कल शाम तक तो साडियां लाइनां चलनगियां, फिर वह एनालिसिस करांगे कि किन्ने लख की होया फिर की रिजल्ट। बहुत सारिया नौकरियां जिहड़ियां दिल्ली दे विच दित्तियां गईयां करोना काल दौरान, जिमें जिहड़ा कोविड स्टाफ सी जां हैल्थ वर्कर सी उन्नू उत्थी रख लिया गया। और दिल्ली दे विच जिन्नियां नौकरियां साडे हाथ च ने साडे वल्लों असीं कोई असामी वेली नहीं रखदे। कई बारी दिल्ली च एल जी दी परमिशन हो जाती है, कई बारी सानू उन्हां नू 20-20 दिन बाद अपडेट करना पैंदा कि अगले 20 दिन, क्योंकि वह कहिंदे नहीं असीं पक्के नहीं रखन दिंदे तुहानू। सो इस करके साडा पहले दिनों ये पार्टी का एजेंडा है कि बेरोज़गारी जिहड़ी है, मैं जिस तरह पहला दस्सिया बेला मन शैतानी दा घर है, बेरोज़गारी चो बहुत सारियां समाजिक बुराइयां निकलदियां ने। जे तुसीं काम दे दोगे लोगों नू तां मतलब मेरे ख्याल च नहीं कोई इहो जिहा बैड एलीमेंट्स जां जिहड़ियां स्नैचिंग दीयां घटनावां की करन की फिर उहनां कोल हुण यूथ है कम है नहीं ते नशियां वाले लै जांदे ने बरगड़ा के ते फिर वो जदों पैसे मुकदे है फिर वह इधरले उधरले होर चोरियां वाले इदां इन्ने पासे जांदे है। सो असी कोशिश यही करनी है कि ईवन जिहड़े चले भी गए फॉरन कंट्री च आपां इहो जिहा माहौल देईए कि उन्हां नूं वापस लैके आईए कि आओ आपां आपदा घर आप ठीक करांगे होर किसी बगाने तो उम्मीद ना करो। पंजाब दे लॉयलिस्ट हाँ जी मैं
ਪੰਜਾਬ ਜੇ ਮੈਂ ਲੋਇਲਿਸਟ ਹਾਂ ਤਾਂ ਹੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਭੇਜਿਆ ਅਤੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਲੋਇਲਿਸਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਘੁੱਗੀ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਡੈਪੂਟੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਉਹ ਇਨਕਲਾਬ ਦੇ ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਹਰੇਕ ਨੂੰ ਹੱਕ ਹੈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨ ਦਾ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਸੂਚੀ ਹੈ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਇੱਕੋ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਇੱਕ ਟਿਕਟ ਹੋਊਗੀ, ਪਰ ਡਾਕਟਰ ਅਮਰ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ ਰਾਏਕੋਟ ਤੋਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਦੋ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਫਿਰ ਚੰਨੀ ਵਾਲਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਬ੍ਰਹਮਿੰਦਰੇ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਰਣਜੀਤ ਰਾਣਾ ਗੁਰਜੀਤ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਬੈਠਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ। ਸੋ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰਕ ਹੀ ਆ ਉਹ, ਦੇਖਦੇ ਆ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਉਸ ਫੈਸਲੇ 'ਤੇ ਕਾਇਮ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਧੰਨਵਾਦ। तो भगवंत मान प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए और आगे भविष्य के लिए क्या रोडमैप चुनावी चर्चाओं के तौर पर हो सकती है उसका जिक्र किया उन्होंने, खास करके युवाओं पर फोकस करते नजर आए हैं भगवंत मान, और रोजगार के अवसर कैसे दे सकते हैं, क्योंकि रोजगार मतलब कैसे वो और सृजित कर सकते हैं औरों के लिए, इन तमाम बातों पर जोर देने का जिक्र उन्होंने किया है।